आपको पहाड़ इतने पसंद क्यों है? पता नहीं, शायद यहाँ सब कुछ धीरे होता है। धीरे मतलब? हवा धीरे चलती है और इंसान भी। और नीचे? वहाँ सब तेज है, लोग भी, उनकी चाह भी। लोग भागते क्यों रहते हैं? उन्हें लगता है कुछ मिल जाएगा। मिलता है क्या? कभी कभी।